वालेकुम दोस्तों आज एक ऐसे नबी के गांव में जाने वाला हूँ जिसको तीनों मज़हब के लोग मानते हैं यहूदी ईसाई और मुसलमान और क़ुरान ने इनके बारे में क्या कहा वो भी जानेंगे मैं हूँ फिलहाल इराक़ के अंदर और इराक़ के एक शहर करबला के अंदर करबला से अभी यहाँ पर मैं टैक्सी पकड़ने वाला हूँ एक शहर का नाम है हिल्ला यहाँ पर टैक्सी स्टैंड को गैरेज बोलते हैं तो मैं फिलहाल जा रहा हूँ गैरेज पर और वहाँ से टैक्सी पकडूंगा हिल्ला के लिए जहाँ पर इब्राहिम सलाम का गांव है वहाँ उनकी पैदाइशी जगह है तो इराक़ में मैंने अब तक के आपको बगदाद बताया करबला बताया नजफ़ बताया अब यहाँ से मैं जा रहा हूँ हिल्ला और एक जगह बाकी है बसरा और एक जगह है जो कि जिसकी तारीख है आठ हज़ार साल पुरानी जिसका जिक्र कुरान में भी आया है नाम के साथ में आया है मैं उसका नाम आपको नहीं बताऊंगा आपको गैस करना है और कमेंट करके बताना है तो फिलहाल अभी मैं पहुंचने वाला हूँ बस स्टॉप पे यहाँ से टैक्सी पकड़ के आगे जाएंगे मुझे जाना है यहाँ से बसरा वहाँ पर एक है जो कि में आश्रा मुबरम सहज़ुबे इबन आवाम लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बसरा यहाँ से चार पाँच घंटे की दूरी के ऊपर अभी बज रहे दोपहर के बारह अगर जाऊँगा तो वापस लौट पाऊँगा कि नहीं लौट पाऊँगा नहीं और वहाँ पर और एक दो ज्यारत बाकी है जिसका नाम कुरान के अंदर आया है तो वो भी बताना है और मेरे पास आज का दिन है आज का आधा दिन है और कल का एक पूरा दिन है फिर परसों यहाँ से मुझे निकलना है लेकिन वो फ्लाइट भी मेरी बगदाद से है नजब से नहीं है तो ये इशू है और बगदाद भी वापस लौटना है तो क्या करो समझ में नहीं आ रहा टैक्सी वाले से पूछा वो बोले कि हो जाएगा लेकिन फिर तो भाग भाग के उन लोग करेंगे उसमें मज़ा नहीं आएगा बाबा वीडियो में शूट नहीं कर पाऊँगा तो आज करता हूँ शायद एक जगह और कल बस रह कर रखते हैं तो चलो डिसाइड कर दिया है रात को तो करबला सिटी रात को ये सब लाइटिंग चालू होती है बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पर मेला भी लगा हुआ है और ये देखिए जितने भी आपको खंभे दिख रहे हैं ना इसके ऊपर भी लाइटिंग अलग अलग, अलग तरीके की होती है रास्ते के, के अंदर भी बहुत सारी लाइटिंग है रात को बहुत ही खूबसूरत करबला सिटी है अजब से करबला सिटी का कर जो रास्ता है ना बहुत ही अच्छा है खूबसूरत है दिन में आपको पता नहीं चलेगा लेकिन रात को आओगे बहुत अच्छा है खलील खलील गैरेज में तो सौदा नहीं हुआ बहुत ही महंगा बोल रहे थे बाहर निकला तो एक टैक्सी वाले को पकड़ा है मैंने तो उसको पूछा तो उसने दो जगह पे लेके जाने का फोर्टी फाइव थाउजेंड में मान लिया तो हम जाएंगे यहाँ पर मकामी इब्राहिम पर जाऊँगे हज़रत इब्राहिम सलाम की पैदाइशी जगह है और वो पूरा गाँव समझो हज़रत इब्राहिम आल का दाव हुआ करता था वहाँ पर आप पैदा हुए उनका वाक़ जो कुरान में बताया गया कि उनका वाक्य अबा का वाक़ा जो बुद्ध परसते हैं और बुध की ही मूर्तियाँ बनाया करते थे वहाँ पर वाक्य हुआ और नमरूद का महल भी वहाँ पर है और उसके बाद फिर जाएँगे वो सिटी जिसका नाम कुरान में आया है और क्यों आया है आगे चल के आपको बताऊँगा देख लो हज़रत इब्राहिम आल्लम का गाँव कैसे हुआ करता था उस जमाने के अंदर यहाँ पर बहुत सारे खजूर के दरख के लगे हुए बस अभी पहुंचने वाले हम लोग थोड़ी देर में पाँच मिनट का फासला है यहाँ पर देखो लाइन से खजूर के झाड़ लगे हुए हैं का खेत है तो यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं करबला से लगभग एक से डेढ़ घंटे की ड्राइविंग है जिसका नाम है हिल्ला और ये गांव आप देख सकते हो ये है इब्राहिम सलाम की पैदाइशी जगह ये गांव का नाम तो और है तारीख़ की किताबों आपने पढ़ा होगा और ये मकाम है जहाँ पर इब्राहिम सलाम पैदा हुए थे अभी अंदर जाके आप लोगों को बताऊँगा जहाँ से मिलत इब्राहिम शुरू हुआ आप देखो कितना ख़ूबसूरत नज़ारा ये एकदम टीले के ऊपर है तो अभी समझो यहाँ पर कोई इतने टूरिस्ट वगैरह है नहीं सारी दुकानें बंद है रमज़ान का महीना है और ये सीजन भी नहीं है टूरिस्ट वगैरह के आने का तो फ़िलहाल तो मैं अकेला यहाँ पर नज़र आ रहा हूँ आपको वरना तो बस आती है जो लोग टूर लेके आते हैं वो यहाँ पर स्पेशल लेके आते हैं और यहाँ पर ही पीछे और यहाँ पर ही पीछे नमरूद ने जो आग जलाई थी इब्राहिम इब्राहीम को जलाने के लिए आग में डालने के लिए वो भी आपको दिखाएंगे लेकिन पहले सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर करा देते हैं देखो यहाँ पर लिखा है मकाम विलायतुल्ल इब्राहीम खलीलुल्लह ये यह यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं और तो यहाँ पर एक मस्जिद बना दी गई है और नीचे देखते हैं अंदर का क्या माहौल है तो यहाँ पर आप देखते हैं इन लोगों ने यहाँ पर देखो तस्वीर भी बनाई है जो वाक़ पेश हुआ था अल्लाम आलिखम्बिया इब्राहिम खलील के जो इब्राहिम और इसमा सलाम का जा हुआ था में बयान किया गया है और फरिश्ते ने आके बीच में यहाँ पर वो काम चेंज कर दिया था तो वो यहाँ पर इन लोगों ने अपने हिसाब से तस्वीर बनाई है फिलहाल तो मैं आप लोगों को अंदर लेके चलूँ, देखो पूरा खाली है कोई भी नहीं है यहाँ पर सिर्फ मैं हूँ और ये मेरे साथ में जो टैक्सी वाला है वो है देख सकते हैं आप अंदर ये मस्जिद है यहाँ पर भी लिखा है यदीदुल्ल हो जिस हल्बई थी तो हीरो और यहाँ पर सलाम आल आ जाइए अंदर <laughs> तो ये देखो आप देख सकते हैं कि इन लोगों ने यहाँ पर ये ला फ़तः यहाँ पर रजील तन का भी इन लोगों ने तस्वीर बना के रखा हुआ है ये मस्जिद का एरिया है यहाँ पर ये पूरा मस्जिद का एरिया है असल में नीचे शायद है मैंने देखा है एक दो वीडियो के अंदर कि उनकी पैदाइश जगह यहाँ पर नीचे है यहाँ पर भी वो देखो तस्वीरें लगाई रखी है तो इस तरफ तो ये बताया जाता है कि यहाँ पर पैदा हुए तो इब्राहिम आलिम ये जगह ये मकाम तो यह देखो ये मस्जिद का हिस्सा है यहाँ पर मुसल वगैरह लगे हुए हैं नीचे लोग अभी ये पैदाइशी जगह है इब्राहिम इब्राहीम जिसको अल्लाह ताला ने कुरान में खलीलुल्लाह कहा यहाँ पर भी देखा है महादुर मिन खलीजवा तो जिसको खलीलुल्लाह कहा कुरान में कितने वाक्य आए इब्राहीम के आपको पता है सबसे पहले तो आपके वालिद के साथ में उसके बाद में चांद और सितारों को देख के उन्होंने गौर गौरव फिक्र किया कि भाई कौन है खुदा यहाँ पर भी लिखा हुआ है ज़िया़िया नबी इब्राहीम खलिल्बै पूरा लिखा हुआ है सलाम हर जगह पर यहाँ पर इराक़ के अंदर सलात सलाम सबके लिए अलग अलग लिखा हुआ होता है लोग आके यहाँ पर वो पढ़ के सलाम पेश करते हैं तो ये वो जगह है जहाँ से मिल्लत इब्राहिम शुरू हुई या आप कह सकते हो कि यहाँ से इस्लाम शुरू हुआ इब्राहिम सलाम को यहूदी भी मानते हैं क्रिश्चियन भी मानते हैं मुसलमान भी मानते हैं लेकिन कुरान कहता है माँ कहना इब्राहिम यहूदी ओ वाल नसरानी वालैकि कहना हनीफ़ मुसलिमा कि इब्राहिम सलाम ना यहूदी थे ना नसरानी थे लेकिन वो एक मुसलमान थे तो मुसलमान होने की दलील कुरान से साबित है कि इब्राहिम सलाम मुसलमान थे ना यहूदी थे और नसरानी थे अब इब्राहिम सलाम के कितने वाक़ कुरान के अंदर आए आपको पता है सबसे पहले तो जब आपके वालिद के साथ में कि आपके वालिद बुत बूट परस्त थे बुध को बनाया करते थे तो उनसे हम कला में हुए कि आप ये सब क्यों बनाते उसके बाद में उन्होंने सितारों के ऊपर गौरव फिक्र किया कि खुदा तो एक होना चाहिए चांस हो सकता है सूरज हो सकता है सितारे हो सकते हैं लेकिन वो भी नहीं, नहीं। उसके बाद में बुध को तोड़ने का वाक्य उसके बाद में नमरूद जो बादशाह था इस ज़माने के अंदर उसने आग में जलाने के लिए हुक्म दिया यहाँ पर है वो पीछे वो जगह जहाँ पर ने आग जलाई थी और इब्राहीम को जलाने का हुक्म दिया था तो उसके बाद में ये वाक़ हुआ फिर इब्राहिम सलाम के हिजरत का वाक्य इब्राहीम गए फ़लस्तान में आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा होगा बनी इसराइल की तारीख़ उसके अंदर मैंने थोड़ा कुछ जिक्र किया है फ़लस्तीन गए वहाँ पर बैतलमुक़दस की बुनियाद रखी उसके बाद में फिर मक्ा आए वहाँ पर बैतल्ला की बुनियाद रखी इसमाहीाम का वाक़ जो कि यहाँ पे इन लोगों ने तस्वीर बनाई है उसके बाद में हाजिर आलम सारा आलाम और वाक़ हुआ पे सर सल फिर उसके बाद में इब्राहीम सलाम का वो वाक्य कि बच्चे की खुशखबरी देने के लिए फ़रिश्ते आए मेहमान के तौर पर तो आप उन्होंने फिर खाना पेश किया तो बहुत सारे वाक़ इब्राहिम सलाम के जो कुरान के अंदर पेश हुए और सबसे बड़ा वाक़ हज का जो हम हज करते हैं वह इब्राहीम सारा सजर आलम सलाम आल् और इब्राहीम के जो वाक़ है जो कुरान के अंदर है जिसको हम पूरी ज़िंदगी के अंदर आज भी हम उसको आज भी हम उसके ऊपर चलते हैं और उसके ऊपर पैरवी करते हैं तो ये जगह है इब्राहिम आलम की पैदाइश की ऐसा बताया जाता है और ये गांव का नाम है और जो ये इराक़ के अंदर है हिल्ला के अंदर आज के दौर में इसे हिल्ला कहा जाता है हिल्ला पर आप आओगे तो ये जगह आपको दिखाई देगी और यहाँ पर अंदर चेजा ग्राउंड में बताया जाता है कि यहाँ पर इब्राहिम सलाम पैदा हुआ फिर यहाँ से हिजरत की सलाम ने बहुत हिजरत की यहाँ से वो गए दूसरी जगह इराक़ से निकले उसके बाद में फ़लस्तीन गए उसके बाद में फिर मे से होते हुए मक्का गए वापस से फिर फ़लस्तन में और मैंने आप लोगों को इब्राहिम सलाम की कब्र मुबारक की भी ज़्यादात कराई फ़लस्तिन के अंदर हिब्रून जगह के अंदर इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को डाल दूँगा वहाँ पर और मैं इन श्ला सीरीज़ शुरू वाला हूँ ताकि अक्सर मेरी अलहमदिल्ला तमाम जगहों की ज़्यादात हो चुकी है जो कि कुरान हदीस में आई है तो मैं अक्सर उसको शुरू से ले कर जॉइन करके पूरे सीरीज़ बनाऊँगा वीडियोज़ की तो आप लोगों को चलो पीछे का वो मकाम बता दूँ जहाँ पर नमरूद ने आग जलाई थी और हुक्म दिया था इब्राहीम को जलाने का आग में डालने का यहाँ पर बताया जाता है देखो ये सब चीज़ें तारीख़ी होती है और इसका कोई सबूत नहीं होता लेकिन जो बताई जाती है तो एज ए ब्लॉगर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ और वैसे वाक्य तो हकीकत हुआ ही है लेकिन जगह के हिसाब से हम कह नहीं सकते कौन सी जगह है हकीकत लेकिन जो है वो आप लोगों को बता के ताकि आप लोगों का जहन उस तरफ़ जाए दीनी ख़्यालत बने हाँ जमा कर तो ये देखो ये पीछे आप लोगों को दिख रहा होगा जिस मस्जिद के ये बिल्कुल पीछे अब ये यहाँ पर पैदा हुए तो और यहाँ पर ये वाक़ पेश हुआ क्योंकि अब पैदा हुए थे वो तो एक पूरी सिटी थी पूरा एक गांव था जहाँ इब्राहीम पैदा हुए थे और नमरूद की हुकूमत हुआ करती थी उस ज़माने के अंदर अब ऐसे वाक़ जो बचपन में और इब्राहिम सलाम ने किए कि भाई उनके बूतों को तोड़ दिया और फिर अपने अब्बा से बहस की तो लोगों को ये अच्छा नहीं लगने लगा उनके ऊपर शक जाने लगा और बादशाह ने भी फिर ये हुक्म दे दिया कि भाई इनका कुछ काम करना चाहिए इनको ठिकाने लगाना चाहिए वरना तो ये हमारे दिन को ख़राब कर देगा हमारे बूतों को ऐसे ही बर्बाद करते रहेगा तो ये देखो ये पीछे यहाँ पर ये नमरूद का महल कहा जाता है इसे मैं आपको जूम करके बताऊँ तो लोग कहते हैं कि ये वो जगह है जहाँ पर इब्राहीम सलाम के लिए आग लगाई गई थी लेकिन ये असल में नमरूद का महल हुआ करता था आप देख सकते हो ये ऐसा नहीं हुआ करता बल्कि बहुत ज़माने पहले अच्छा महल हुआ करता था लेकिन अब ये कुछ मिट्टी हो चुका है थोड़ा कुछ उसकी इमारत बाकी है इसी वजह से ऐसा दिख रहा है बाद लोग उसको कहते हैं कि वो क्या बोलते हैं उसको आपको जब आग में फेंकने के लिए इस तरीके से कैचुली बनाई गई थी नहीं वैसा नहीं है ये एक महल हुआ करता था और आग जलाई गई होगी आसपास के अंदर ही वो जगह अभी तक सेव थोड़ी हो सकती है क्योंकि आग जलाई गई थी इतनी बड़ी तो वो मैं के नीचे जाके वहाँ तक के वहाँ पर रास्ता बंद है वहाँ पर अलाव नहीं है नीचे जाना तो ये एक पुराना स्ट्रक्चर है जो कि नमरूद का महल कहा जाता है ये नमरूद का महल हुआ करता था अच्छा बड़ा महल हुआ करता था और ये आज ये वक्त के साथ में मिट्टी हो चुका है बस थोड़ी कुछ इमारतें पुरानी बाक़ी है इसी वजह से ये थोड़ा इसको कवर करके लोगों ने रखा है सेफ़ रखा है ताकि ये भी ज़ाय ना हो जाए बर्बाद ना हो जाए मकाम सने तो ये था यहाँ तो ये मैंने आप लोगों को बताया कि ये इब्राहिम सलाम की पैदाइशी जगह कहा जाती है और वहाँ पर पीछे नमरूद का मकाम कहा जाता है नमरूद का महल कहा जाता है दोनों दो चीज़ें तारीख की बड़ी चीज़ें तो आप लोगों को बता दी और हाँ यहाँ पर इस ब्लॉग को ख़त्म करेंगे लेकिन शुरू में मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी सिटी में जाने वाला हूँ जिसका जिक्र कुरान में आया है और वो सिटी कौन सी है आप लोग गैस कर लो ये वीडियो लंबा हो जाएगा इसी वजह से इससे यहाँ पर ख़त्म करेंगे अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो कौन सी सिटी है जब तक कि आप गैस करो वो वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा जल्दी फ़ौर इसके बाद ही इब्राहिम सलाम का तो समझो ये पूरा इलाका ही था और जो वो सिटी है वहाँ पर बनी ईसाइल का वाक्य दो फरिश्तों का वाक़ हुआ तो उसका नाम के साथ में कुरान के अंदर जिक्र है तो इंतज़ार करें अगले वीडियो का इन मिलेंगे अगले वीडियो में असलम